यहाँ पे देख सकते हैं आपका पल्सर बाइक अगर ढक्कर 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 कर रहा है तो इससे आज कसाई होगा। देख सकते हैं पूरा नट बोल्ट है, जो थोड़ा देर पुराना हो जाता है तो गाड़ी ढक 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 करने लगता है। तो ये गाड़ी और वो गाड़ी है, दोनों गाड़ी है, लेकिन इस गाड़ी को आज अच्छी तरह से कसेंगे, क्योंकि पल्सर गाड़ी में एक आम बात होता है, थोड़े दिन पर आपको 2 महीने या 3 महीना पर आपको ढक्कर ढक्कर की आवाज़ सुनाई देने लगती है। तो सबसे पहले इसमें क्या बजता है, आपको ढक्कर ढक्कर करने में सबसे पहले ये बजेगा, यहाँ पे है ना ये बजेगा। तो इसको कसने के लिए आपको इस नट में लगा के कसना होगा। उसके बाद क्या बजने लगता है, अगला आगे का ये बजने लगता है। तो चलिए दोनों कैसे कसेंगे। सबसे पहले यहाँ पे कसने वाला सिस्टम है, इसको लगाते हैं। उसके बाद दोनों तीनों को अच्छी तरह से कसेंगे। कैसे कसेंगे, यहाँ पे अच्छी तरह से पूरा सेटिंग करना होगा। तो चलिए सेटिंग कर लेते हैं। आपका भी अगर पल्सर बाइक होगा तो ऐसा एक किट ले लीजिएगा। किट का प्राइस लमसम 199 रुपये या 199 रुपये के आसपास फ्लिपकार्ट पर मिल जाएगा। 200 में आप आराम से ऐसा किट ले सकते हैं और खूब बढ़िया से आप कस सकते हैं। और आप हमारा डिस्क्रिप्शन लिंक में जाकर वहाँ से लेंगे तो आपको 149 पे पड़ेगा। तो जाकर एक बार चेक कीजिए ज़रूर। और इस पल्सर गाड़ी को कसने के लिए कोई भी गाड़ी हो आपके पास, पल्सर का, यामाहा, कौनो कंपनी का गाड़ी हो, TVS, किसी भी कंपनी का गाड़ी हो, इस किट से सब कसा जाएगा। इस किट में हमेशा सब कुछ का नट कसने वाला होता है। तो चलिए कस के आपको दिखाते हैं गाड़ी में कैसे कैसे कसते हैं। देख सकते हैं पल्सर बाइक में सबसे ज़्यादा बजने वाला क्या चीज़ होता है। सबसे पहले रिंच ले लिए हैं, उसके बाद ये है, ये नट जो होता है इसमें का पल्सर लिखा होता है साइड से, जो इसमें का स्टाइलिश होता है, ये नट ढीला हो जाता है। देख सकते हैं ये कितना ढीला है, जैसे हम कस रहे हैं, देखिए कैसे कसा रहा है। तो इसको आप अच्छी तरह से टाइट कर दीजिएगा, तो आपका गाड़ी एक को ठोप बाजे हो जाएगा नहीं। जैसे ही हमें कस दे रहे हैं तो खूब अच्छी तरह से यहाँ पे टाइट हो गया, अभी बाजबे नहीं करेगा। इसी तरह से इधर का होगा, उसको भी हम टाइट कर देते हैं इस तरह हलिन घुमा के। और इधर वाला भी ढीला हो गया होगा, तो देख सकते हैं इसको भी हम टाइट कर लेते हैं, क्योंकि ये गाड़ी टाइट रहेगा तो झनर पटर की आवाज़ कहीं से भी आपको सुनाई नहीं देगी। तो दोनों टाइट हो गया। उसके बाद चलिए इसको सबको इसको सबको कसते हैं। अब चलिए आपको दूसरा क्या नट कसना होगा। सबसे पहले ये नट कसना होगा, ये नट कसते हैं, थोड़ा सा ये कस लेते हैं, देखिए कस आ गया। अब ये नट कस लेते हैं, देखिए कैसे कसाता है, तरीका दाब के देख सकते हैं कितना अच्छा से कसाएगा। धीरे से कसिएगा क्योंकि नट स्लिप कर जाता है। और फिर ये नट कसते हैं, कैसे कसाता है, थोड़ा देखिए सब नट थोड़ा थोड़ा हमेशा ढीला हो जाता है। तो आप इसको आराम से कसिएगा, नहीं तो ये बहुत स्लिप हो जाएगा, तो आपको फिर जाना होगा। थोड़ा आराम से कसिएगा तो अच्छा रहेगा। फिर साइड में ये वाला कसना होगा। आप पेचकस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, थोड़ी देर में हम बड़ा चीज़ से दिखाएंगे। तो यही से नट कस के आप अपने खुद के गाड़ी को अच्छी तरह बाजने उजने से ढक्कर से छुटकारा पा लीजिएगा। तो यही मेन था। और उसके बाद एक और है, ये वाला नट और ये वाला नट, यही कस लीजिएगा तो आपका गाड़ी कभी नहीं बाजेगा। तो वीडियो से क्या सीखे और अच्छा लगा हो तो कमेंट कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक बाय बाय दोस्तों।